पापा के थोड़े पैसे चुरा लेती हूँ, इन पैसों से खुद का बिजनेस स्टार्ट करूंगी। देखो मैं कैसे दिमाग लगाती हूँ। ये लो। अरे बेटा तुमने मुझे क्यों मारा? अरे पापा सॉरी, मैं खेल रही थी तब गलती से लग गया। हाँ ठीक है। चलो मेरा काम तो हो गया, अब इन पैसों को लेकर कल्टी मारती हूँ। चलो अंडे ले लो, 10 रुपए का एक है। अरे बेटा मुझे एक अंडा दे दो। हाँ ठीक है, जरा पैसे दिखाओ। असली तो है ना? चलो असली है, अंडे दे देती हूँ। ये लो आपका अंडा, बाय बाय।